टू माय यूट्यूब चैनल आर रुस्तम लाइव म्यूज़िक। आज मैं आप लोगों को एक गाना सुनाने वाला हूँ जो बहुत ही प्यारा सॉन्ग है। उदित नारायण जी का गाया हुआ है, दिल से मूवी का। तो आप लोग वीडियो अंत तक देखिएगा, उम्मीद है कि अच्छा लगेगा। तो स्टार्ट करते हैं। ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से, ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से। मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, तू कहीं टुकड़ों में जी रही है। ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से, ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से। रोज रोज रेशम सी हवा आती जाती कहती है बता, रेशम सी हवा कहती है बता, वो जो दूध धुली मासूम कली वो है कहाँ कहाँ है, वो रोशनी कहाँ है, वो जान सी कहाँ है। मैं अधूरा तू अधूरी जी रही है। ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से, ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से। मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, तू कहीं टुकड़ों में जी रही है। ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से। थैंक यू। अगर आप लोग को सॉन्ग अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।